Good morning, student. Today we will study English subject. Enjoy with English. Today we will study chapter 9 short and long vowel O. हमने लास्ट वीडियो में भी इसको पढ़ा था. आज एक बार इसको रिवाइज कर लेते हैं. शॉर्ट वॉवल ओ साउंड. इसमें बिल्कुल ओ साउंड की बिल्कुल शॉर्ट रूप से बोली जाएगी. देखिए किस तरह से बोलेगी. लुक एट द पिक्चर्स एंड रीड देयर नेम्स विद शॉर्ट साउंड ऑफ ओ. आपको ये सभी पिक्चर्स देखनी है और उनके नेम को रीड करना है. किसके द्वारा? शॉर्ट वोवल ओ के द्वारा. ओके, तो आप देखिए यहाँ ओ साउंड है, तो जो भी आपका कॉन्सोनेंट्स है वो उस वोवल से लगकर ओ का उच्चारण देगा. ओके, POT पॉट, DOT डॉट, DOG डॉग, LOG लॉग, MOP मॉप, COT कोट, BOX बॉक्स, FOX फॉक्स, DOLL डॉल, ROLL रोल. एक बार हम इसका अर्थ भी समझ लेते हैं. POT पॉट, पॉट यानी बर्तन, DOT डॉट, डॉट यानी बिंदी, DOG डॉग, डॉग यानी कुत्ता, LOG लॉग, लॉग यानी लकड़ी का गट्ठा, MOP मॉप, ये मॉप यानी पोंछा, COT कोट, कोट यानी पालना, BOX बॉक्स, बॉक्स यानी डब्बा, FOX फॉक्स, फॉक्स यानी लोमड़ी, DOLL डॉल, डॉल यानी गुड़िया, ROLL रोल, रोल यानी जो भी पेपर्स के गोल रोल कर देते हैं ना, वो रोल होता है, तो पेपर्स का रोल. नेक्स्ट देखिए लॉन्ग वोवल ओ साउंड. अब यहाँ पर आपका लॉन्ग वोवल है. जहाँ भी ओ साउंड से लॉन्ग वोवल है ये, तो ये थोड़ा लंबा हमारी खींच कर बोलता है. तो देखिए किस तरह से. लुक एट द पिक्चर्स एंड रीड देयर नेम्स विद लॉन्ग साउंड ऑफ ए ओ. तो आपको ये पिक्चर्स पहले की तरह, हमेशा की तरह देखनी है और इनके नेम को रीड करना है. किसके द्वारा? लॉन्ग साउंड ओ के द्वारा. तो हमारा जो भी उच्चारण होगा थोड़ा लंबा खींच के बोलेगा. CONE कॉन, BONE बॉन, NOSE नोज, ROSE रोज, TOE टो, SHOE शू, HOLE होल, POLE पोल, ROPE रोप, HOME होम. तो वंस अगेन हम इसका अर्थ भी बता देते हैं. CONE कोन, कोन यानी जो शंकुनुमा आकृति होती है, जैसे आइसक्रीम का कोन भी होता है, तो वो होता है कोन. BONE बोन, बोन यानी हड्डी, NOSE नोज, नोज यानी नाक, ROSE रोज, रोज यानी गुलाब, TOE टो, टो यानी पैरों की फिंगर्स, अंगुलियां, SHOE शू, शू यानी जूता, HOLE होल, होल यानी छेद. देखिए डब्बे में छेद है ना, तो छेद. POLE पोल, पोल यानी खंभा. जो पोला खंभा होता है ना, जैसे बिजली के खंभे वगैरह होते हैं पोल. ROPE रोप, रोप यानी रस्सी. HOME होम, होम यानी घर. तो अब हम आगे भी आपको बताते हैं और आगे हमको क्या पढ़ना है. आगे रीड अलाउड डबल ओ साउंड और OA साउंड. तो देखिए डबल ओ साउंड है सब में. देखिए रेड कलर से दिख रहे हैं, ये सभी डबल ओ साउंड है. और इस साइड है OA साउंड. तो इनको हम किस तरह से बोलेंगे. NOON नून, MOON मून, ROOM रूम, LOOP लूप, ROOF रूफ, BOOT बूट,
ROOT root, COOL coal, FOOL fool, FOOD food, MOOD mood, ZOO zoo, TOO two. Once again, NOON noon, MOON moon, ROOM room, LOOP loop, ROOF roof, BOOT boot, ROOT root, COOL cool, FOOL fool, FOOD food, MOOD mood, ZOO zoo, TOO। आगे देखिए, COAL कोल, GOAL गोल, BOAT बोट, COAT कोट, GOAT गोट, LOAD लोड, ROAD रोड, FOAM फॉर्म, ROAM रोम, BOAST बोस्ट, COAST कोस्ट, ROAST रोस्ट, TOAST टोस्ट। Once again, COAL कोल, GOAL गोल, BOAT बोट, COAT कोट, GOAT गोट, LOAD लोड, ROAD रोड, FOAM फॉर्म, ROAM रोम, BOAST बोस्ट, COAST कोस्ट, ROAST रोस्ट, TOAST टोस्ट। तो इनको 5 टाइम रीड करना है आपको। आगे देखिए, ADOG डॉग, ALOG लो, एक डॉग एक लोग, ठीक है, लकड़ी का गट्टा। ए डॉग इज ऑन द लॉग, एक डॉग किसके ऊपर है? लॉग के ऊपर। ए पॉट, ए कोट, तो एक कोट, कोट तो ये होगी खटिया और पोट ये हो गया मटका। ए पॉट इज ऑन द कोट, एक पोट किसके ऊपर है? कोट के ऊपर। ए गोट, GOAT गोट, एक गोट। ए बोट, BOAT बोट, एक बोट। ए गोट इज इन द बोट, एक गोट किस में है? बोट के अंदर। रोज, ROSC रोज, NOSC नोज, रोज और ये नोज। स्मेल द रोज, रोज की स्मेल ले रही है ना, सुगंध ले रही है विद नोज, किससे? नोज से। स्मेल द रोज विद नोज, नोज से, अपनी नाक से रोज की सुगंध ले रही है ना। तो इस तरह से इसको 5 टाइम आपको रीड करना है। अब मैं आपको नोटबुक का वर्क भी समझा देती हूँ कि आपको पहले डेट मेंशन करनी है, उसके बाद चैप्टर 9 शॉर्ट एंड लॉन्ग वोवल ओ, हेडिंग डालकर आपको लिखना है OO साउंड वर्ड्स। तो OO साउंड वर्ड्स में हमने जो लिखे हैं मैं आपको फुल रीड करके बता देती हूँ। NOON नून, MOON मून, ROOM रूम, LOOP लूप, ROOF रूफ, ROOT रूट, COOL कूल, FOOL फूल और FOOD फूड। वंस अगेन, नून, मून, रूम, लूप, रूफ, रूट, कूल, फूल, फूड। अब OA साउंड है, OA साउंड वर्ड्स,
COAL coal, GOAL goal, BOAT boot, BOAT bot, COAT cot, GOAT got, ROAD road, ROAM ROM, FOAM form, COAST cost। तो इन सभी को आपको लाउडली रीड करना है और इनमें से 5 वर्ड लर्न भी करने हैं। ओके, थैंक यू।